हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल होम्योपैथी विद डॉक्टर प्रीति। मैं डॉक्टर प्रीति सक्सेना। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है स्नोरिंग। स्नोरिंग मीन्स खर्राटे। तो ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो तकरीबन हर व्यक्ति को होती है। खुद को भी होती है और दूसरों से भी उसे प्रॉब्लम होती है। तो आइए देखते हैं कि खर्राटे क्या है, किस वजह से होते हैं और इसका ट्रीटमेंट क्या है। जब हम सोते हैं तो हमारे गले की व टंग की मसल्स रिलैक्स हो जाती है और हमारे एयर पैसेज को ऑब्स्ट्रक्ट करती है। इससे कि ऑक्सीजन अंदर नहीं जा पाती और सांस लेने में रुकावट पैदा होती है। जब सांस रुकती है तो व्यक्ति सांस लेने की कोशिश करता है, तो झटके से सांस अंदर जाती है और इस समय जो साउंड क्रिएट होता है उसे खर्राटे कहते हैं। इसमें व्यक्ति की एक रात में कम से कम 350 से 400 बार सांस रुकती है। इससे नींद खुल जाती है। इसे स्लीप एपनिया भी कहते हैं। अब इसके कॉजेस की बात करें तो मेन कॉज है ओबेसिटी। यदि कोई व्यक्ति की हेल्थ ज़्यादा है या उसका गला के आसपास फैट ज़्यादा है, बल्कि नेक है, डबल चिन है, तो उसे यह प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। इसके अलावा किसी तरह की कोई एलर्जी है, साइनस है, किसी एडिनॉइड्स की प्रॉब्लम है, टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम है, या गले में कफ कोल्ड है, या फिर गले में काफ़ी ज़्यादा बलगम जमा हुआ है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। डीएनएस की प्रॉब्लम है, यानी कि नाक की हड्डी बढ़ी हुई है। नेजल पॉलिप, यह व्यक्ति किसी तरह की एंटी एलर्जिक दवाइयाँ ले रहा है या एल्कोहल लेता है, स्मोकिंग करता है, तो यह प्रॉब्लम उसे ज़्यादा हो सकती है। तो खर्राटों से बचने के लिए क्या करें? सबसे पहले तो डीप ब्रीदिंग, प्राणायाम, अनुलोम विलोम, कपालभाति, उज्जयी प्राणायाम करें। इनसे काफ़ी फायदा होता है। करवट लेकर सोएं तो भी आराम मिलता है। एक्सरसाइज करें। अगर वेट ज़्यादा है तो वेट कम करें। एल्कोहल ना लें, स्मोकिंग ना करें। यदि किसी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है तो उसका ट्रीटमेंट। अब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें। ओपियम 30 इसकी 2-2 ड्रॉप्स दिन में 2-3 बार ले सकते हैं। इसके रोगी को कब्ज़ की भी शिकायत होती है, ऐसे व्यक्ति में यह दवा अच्छी तरह काम करती है। लेमना माइनर 30, अगर नेजल पॉलिप की प्रॉब्लम है तो लेमना माइनर काफ़ी अच्छा काम करती है। इसकी भी 2-2 ड्रॉप्स दिन में 2-3 बार ले सकते हैं। वीजल कंपनी की WL45 ड्रॉप आती है, एंटी स्नोरिंग ड्रॉप। इसकी 15-15 ड्रॉप्स दिन में 3 बार लें। तो ये तो थी कुछ दवाएं जो कि स्नोरिंग में दी जाती है। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आप आगे आने वाले वीडियोस देख सकें। धन्यवाद।